डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। सर, मेरा नाम हिदा फातिमा है। ये मेरा सेकंड ऑनलाइन टेस्ट है। टॉप रो का टेस्ट है। अच्छा बेटा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें बताएं कि डॉक्यूमेंटेशन बनाने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया जाता है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। ठीक है, शाबाश शाबाश। स्टार्ट कर दें बेटा लिखना आप। जी वेरी गुड, शाबाश बेटा। क्या स्कोर है जी? 41। यस जी। जी 41 आपका स्कोर है बेटा। आप बच गई हैं। आपका जो है वो स्कोर कम से कम 40 से ऊपर चला गया है। अगर ये 40 से कम होता तो फिर 15 नंबर आपको मिलने थे, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू।